Good morning, student. Welcome in your bio class. So today's topic is why we fall ill, and today's we will try to complete this topic. I think it has taken more time. So before you start your video, we just revise some points which we have discussed in previous video. You have read in this topic just what is health, significance of health. What is disease, symptoms of disease, sign of disease, types of disease, acute disease, chronic disease, cause of disease, immediate disease, contributory causes, non-infectious disease, infectious disease, pathogen, what is pathogen, host, type of infectious agents, where you have read bacterial disease, viral disease, fungal disease, protozoa disease, worms disease, then antibiotics. After that, you have read mean of spread, where airborne disease, waterborne disease, sexual transmitted disease, vector-borne disease. This all thing you have already studied, or you have already learned by and you have already seen in my videos. Vector-borne disease, then organ-specific and tissue-specific manifestations. After that, you have read principle of treatment or principle of preventions. So principle of treatment, we just revise in 2 points. Principle of treatment. Doctors kis base par treatment karte hain? The infectious disease can be treated by 2 ways. 2 way hote hain. First, reduce the symptoms of disease. First क्या करना है, symptoms जो है वो reduce करना है, ठीक है? First, reduce the symptoms of disease by providing treatment. Second, kill the infectious agents causing the disease. 2 work करने होते हैं. जब कोई patient doctor के पास जाता है तो वो उसका जो treatment होता है basically 2 principle को base करते हुए होता है. First, वो सिम्टम्स को रिड्यूस करें, जो इन्फेक्शन से जो सिम्टम्स आए हैं उन सिम्टम्स को वो रिड्यूस करें. सेकंड, किल द इन्फेक्शियस एजेंट कॉजिंग द डिजीज़, या वो पैथोजन्स जिससे डिजीज़ हो रही है उसको वो ख़त्म करें, ठीक है? मेडिसिन यूज टू किल इन इन्फेक्शियस एजेंट्स एम टू डिसरप्ट द पाथवे ऑफ द वाइटल लाइफ. अच्छा, जो मेडिसिन जो इन्फेक्शियस एजेंट्स को किल करने के लिए जो मेडिसिन दी जाती है, वो मेडिसिन बेसिकली क्या करता है, उस इन्फेक्शियस एजेंट्स को उसकी जो वाइटल लाइफ का जो एक पाथवे है उसको वो इंटरप्ट कर लेता है, रोक लेता है, ठीक है? सेकंड, फंक्शंस पिक्युलर टू द ग्रुप्स ऑफ ऑर्गेनिजम्स सच पाथवे आर नॉट प्रेजेंट इन अदर माइक्रोबियल ग्रुप और ह्यूमन. इस तरीके से जब उस पैथोजेंस का पाथवे इंट्रैप्ट हो जाएगा तो वो आगे फिर उसमें पैथोजेनिक स्टेज नहीं आएगी और वो डिजीज़ के सिम्टम्स नहीं आएंगे, ना ही वो डिजीज़ होगी. दिस इज़ द प्रिंसिपल ऑफ ट्रीटमेंट. आई थिंक स्टूडेंट यहाँ तक हम लोग का चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, प्रिंसिपल ऑफ ट्रीटमेंट. सेकेंड आता है प्रिंसिपल ऑफ प्रिवेंशंस. प्रिंसिपल ऑफ प्रिवेंशंस बेसिकली यहाँ भी कुछ वे हैं जिसके बेसिस पर प्रिवेंशंस किया जाता है. तो प्रिंसिपल ऑफ प्रिवेंशंस का बेस क्या है, देर आर 2 वेज फॉर प्रिवेंशंस ऑफ इन्फेक्शियस डिजीज. फर्स्ट, जनरल वे. तो जनरल वे जो डॉक्टर्स यूज करते हैं, दीज आर मोस्टली रिलेटेड टू प्रिवेंटिंग एक्सप्लोरर using public hygienic methods such as providing safe drinking water, clean environment and spacious conditions for living. ठीक है, this is the general principle. एक तो general way क्या है कि हम अपने environment को hygienic रखें, अपने surroundings को hygienic रखें, ठीक है, safe drinking water लें, clean environment रखें, ठीक है, this is general way. The general principles involve a strong immunity system
and availability of proper and sufficient food. और general principle इसमें क्या है कि हम अपनी strong immunity को maintain करने के लिए proper food लें और sufficient food लें. Second जो होता है वो specific way. Specific way क्या है principle of preventions का? They are related to a peculiar property of immune system that fight off microbial infections. इसमें क्या है वो हमें इम्यूनिटी सिस्टम अपने स्पेसिफिक इम्यूनिटी सिस्टम प्रोवाइड करना थ्रू वैक्सीनेशन, ठीक है, जिससे कि माइक्रोबियल इन्फेक्शन से फाइट कर सके बॉडी. दिस इज द स्पेसिफिक वे. क्लियर स्टूडेंट? अब आपको टर्म समझने हैं कि व्हाट इज इम्यूनिटी. तो इम्यूनिटी बेसिकली क्या है? इम्यूनिटी इज द रेजिस्टेंस. ये एक रेजिस्टेंस है बॉडी का. इम्यूनिटी इज द रेजिस्टेंस बेसिकली डेवलप्ड इन द बॉडी ऑफ एन ऑर्गेनिजम्स. इम्यूनिटी इज यस आई विल राइट हियर. इम्यूनिटी बेसिकली क्या है? इम्यूनिटी इट इज रेजिस्टेंस tends developed in a body of an organisms to fight against the infections. क्लियर स्टूडेंट? कि बॉडी में एक रेजिस्टेंस डेवलप करना है, एक उसमें पावर डेवलप करनी है जिसके कारण बॉडी पैथोजेंस के अगेंस्ट फाइट कर सके. सो इन केस ऑफ वेरियस डिजीज इम्यूनिटी इज क्रिएटेड बाय पर्सन having the disease and recover from it. तो ये various disease के लिए एक immunity body में develop की जाती है. इसके through? Vaccinations के through. The principle of immunization. ठीक है, अब आता है कि इसके पीछे principle क्या है immunization. This one is immunization. Principle of immunization. Clear? It is based on the memory of immunity system. Immunization का क्या है? Immunization का principle क्या है? It is based on memory of immunity system. हमारी immunity system में एक memory की एक nature होती है और वही nature develop की जाती है, ठीक है, immunization में. कैसे? If the person suffer with the infections, the immune system respond against it and the remember it specifically. मतलब जब person किसी infection से suffer होता है तो हमारा immunity system respond करता है, means fight करता है और उसको याद रखता है, ठीक है, specifically कि particular इस pathogens ने attack किया था. When the microbes गेन अटैक द सेम बॉडी. अब दूसरी बार फिर से यदि माइक्रोब्स सेम बॉडी पर अटैक कर रहा है, द इम्यूनी सिस्टम रिस्पॉन्ड विथ ग्रेटर बिगर एंड द पर्सन डज नॉट गेट द सेम डिजीज अगेन. जब दूसरी बार वही सेम माइक्रोब्स एंटर होगा तो बॉडी का जो पहले से जो इम्यूनी सिस्टम है जिसमें कि पहले ही मेमोरी डेवलप हो चुकी है, अब वो बहुत ही विग्रसली उस पैथोजेंस के अगेंस्ट अटैक करेगा और वो पैथोजन किल हो जाएगा और नेक्स्ट टाइम वो डिजीज नहीं होगी. दिस इज द प्रिंसिपल ऑफ इम्यूनाइजेशन. और इसी प्रिंसिपल को फॉलो करते हुए क्या हुआ? वैक्सीन फॉर्म होती है, ठीक है. तो व्हाट इज द इम्यूनाइजेशन? बेसिकली वी जस्ट डिस्कस ट्रेडिशनल इंडियन एंड चाइनीज मेडिकल सिस्टम समटाइम्स डिलीवरेटरीली rub the
skin crust from smallpox victims into a skin of healthy pupil. They just hope it to induce a mild form of smallpox that would create resistance against the disease. Famously, 2 centuries ago, an English physician named Edward Jenner ने first time vaccine form की थी. कैसे vaccine form की थी? Let us see. That 2 centuries ago, an English physician named Edward Jenner realized that milkmaid who had cowpox did not catch smallpox even during epidemics cowpox. ठीक है, क्या हुआ कि एक इंग्लिश फिजिशियंस थे एडवर्ड जेनर, उन्होंने रियलाइज़ किया कि उनके यहाँ जो मिल्कमेड आती है, ठीक है ना, वो उसको काउपॉक्स था, लेकिन कोई स्मॉल पॉक्स उसको नहीं हो पाया, जबकि उस समय पर स्मॉल पॉक्स का एपिडेमिक्स था. ठीक है, सो क्या काउपॉक्स इज़ अ वेरी माइल्ड डिजीज. जेनिफर ट्राई गिविन काउपॉक्स टू अ प्यूपिल एंड फाउंड दैट देवर नाउ रेजिस्टेंस टू स्मॉल पॉक्स. आपका उसने क्या किया, उस जिसको काउपॉक्स से जो सफरर थी उसका थोड़ा सा उसने प्लाज्मा लिया और उसका पैथोजन लिया, किल पैथोजन, और उसको हेल्दी पर्सन पर दिया. तो हेल्दी पर्सन पर जो काउपॉक्स के पैथोजन्स थे वो चले गए. ठीक है, और उसको स्मॉल पॉक्स नहीं हुआ. क्लियर, दिस इज़ बिकॉज द स्मॉल पॉक्स वायरस इज. और ऐसा क्यों हुआ कि काउपॉक्स के अगेंस्ट बॉडी में जो रेजिस्टेंस हो गया, उसने स्मॉल पॉक्स के जो पैथोजन्स हैं उनको पूरी तरीके से किल कर दी, क्योंकि काउपॉक्स और स्मॉल पॉक्स बहुत ही क्लोज हैं एक दूसरे के, उसके वायरस बहुत ज़्यादा क्लोज हैं. क्लियर, और बेसिकली वैक्सीन नाम क्यों आया, बिकॉज काउपॉक्स, काउ इज़ अ वैक्सा इन लेटिन, काउ का जो लैटिन में वैक्सा होता है, और काउपॉक्स इज वैक्सीनिया. ठीक है, दिस फ्रॉम दिस रूट द वर्ड काउ, द वर्ड इज वैक्सीनिया फ्रॉम द रूट, और इस तरीके से वैक्सीनिया से वैक्सीनेशन टर्म आया. ठीक है, तो इसको फर्स्ट टाइम जो इंट्रोड्यूस करने वाले जो साइंटिस्ट थे, ही वॉज एडवर्ड जेनर. क्लियर स्टूडेंट, सो दिस इज द बेसिकली प्रिंसिपल, बेसिक प्रिंसिपल. So immunization is referred to stimulating the body to produce antibodies by artificial means. It is done by taking vaccine against certain disease. Clear student, the principle of immunization ka memory based hai. Aur basically immunization ko kaise aap define karoge? Immunization referred to stimulating the body to produce antibodies by artificial means. It is done by taking vaccine against certain disease. This is immunization. Clear student? So principle of immunization, immunity different hai, principle of immunization, then immunization. Next term aata hai vaccination. Vaccination kya hai? Vaccination. Actually, vaccination, it is the process of inoculating vaccine in a body of healthy person so as to develop immunity against the particular disease, against the particular disease.
ठीक है। वैक्सीनेशन एक प्रोसेस है जिसमें वो वैक्सीन इनाक्यूलेटिंग मतलब एंटर करते हैं बॉडी में, ठीक है, इंजेक्शंस के थ्रू वैक्सीन इन अ बॉडी ऑफ अ हेल्दी पर्सन। सो जब वो वैक्सीन जब इंक्लूड वो डाली जाती है हेल्दी पर्सन पर, ठीक है, तो उसके अंदर एक इम्यूनिटी डेवलप हो जाती है उस पर्टिकुलर डिजीज के लिए जिसकी वैक्सीन डाली जा रही है। समझ में आया? ये पोलियो की वैक्सीन डाली जा रही है तो पोलियो के अगेंस्ट बॉडी में एक इम्यूनिटी डेवलप हो गई। दिस इज कॉल्ड एज वैक्सीनेशन, इम्पोर्टेंट वैक्सीनेशन। अब कौन कौन से वैक्सीनेशन बेसिकली हैं? इम्पोर्टेंट वैक्सीनेशन इज जो होते हैं DPT वैक्सीन। ये DPT वैक्सीन किसके लिए है? डिफ्थीरिया, डिफ्थीरिया टिटनस, ठीक है, BCG वैक्सीन ट्यूबरक्लोसिस, पोलियो एक DPT, सेकेंड है BCG वैक्सीन ट्यूबरक्लोसिस के लिए, थर्ड वन इज पोलियो, देन MMR वैक्सीन, एक MMR वैक्सीन है MMR, ये मीजल्स मम्स और रूबेला के लिए होती है, हेपेटाइटिस ए और हेपेटाइटिस बी जॉइंडिस के लिए। तो ये जनरली वैक्सीन डेवलप हुई है, और कुछ वैक्सीन और भी डेवलप हो रही है किसके थ्रू? बायो इन्फॉर्मेटिक्स के थ्रू, ठीक है, जो बायोटेक्नोलॉजी के थ्रू भी बहुत सारी ऐसी वैक्सीन डेवलप हुई हैं जो बहुत ही डेंजरस डिजीज को और उसके माइक्रोब्स को किल करती हैं, ठीक है, हेपेटाइटिस ए एंड बी। तो ये क्या है? वैक्सीन है, पोलियो, DPT, BCG, MMR, हेपेटाइटिस ए और बी। किसके लिए हो रही है हेपेटाइटिस ए और बी? जॉइंडिस के लिए, ठीक है, MMR हो रहा है मिजल्स मम्प्स और रूबेला के लिए, और BCG वैक्सीन ट्यूबरक्लोसिस के लिए, लाइक दैट। अब आता है पल्स पोलियो इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम। इट वॉज ये कब लॉन्च हुआ था? पल्स पोलियो इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम ये लॉन्च हुआ था बेसिकली 1995 में, और इट इज़ इनिशिएटेड बाय इराडिकेटिंग पोलियो ग्लोबली बाय वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। पूरे पोलियो को पूरी तरीके से दूर करने के लिए वर्ल्ड WHO ने इसको फर्स्ट टाइम फाइंड आउट किया था। क्लियर स्टूडेंट? सो दिस इज द बेसिक पॉइंट्स ऑफ वाई वी फॉल इल। सो टुडे वी हैव फिनिश दिस चैप्टर, द क्वेश्चंस वाई वी आर नॉर्मली एडवाइज टू टेक ब्लैंड एंड नरिशिंग फूड। ये जो क्वेश्चन है 1, 2, 3, 4, 5, दैट विल बी इन योर होमवर्क असाइनमेंट। आई विल गिव यू होमवर्क असाइनमेंट बट गिव यू दिस क्वेश्चन। क्लियर स्टूडेंट? आफ्टर दैट देर आर सम इम्पोर्टेंट पॉइंट्स ऑफ दिस टॉपिक्स लाइक एंटीबॉडीज। वॉट इज एंटीबॉडीज? वी विल डिस्कस इन डिफरेंट पॉइंट एंटीबॉडीज और इंडिपेंडेंट पॉइंट्स एंटीबॉडीज। एंटीबॉडीज आर स्पेशल टाइप ऑफ प्रोटीनियस केमिकल कॉल्ड इम्यूनोग्लोबिन। एंटीबॉडीज को इम्यूनोग्लोबिन कहते हैं, ये एक प्रोटीन है। क्लियर? एंटीबॉडीज टर्म तुम लोग बहुत रीड करते हो, सुना भी है, यू हैव हर्ड सो मैनी टाइम्स। तो बेसिकली ये क्या है? इम्यूनोग्लोबिन है और प्रोटीनियस केमिकल है। ईच टाइप ऑफ एंटीबॉडीज कम्बाइंड विथ अ स्पेसिफिक एंटीजन्स। और एक एंटीबॉडीज किससे कम्बाइंड होता है? कम्बाइंड होता है एंटीजन्स से। एंटीजन्स क्या है? फॉरेन मटीरियल। और किल एंटीजन से वैक्सीन होती है। वैक्सीन क्या होती है? किल पैथोजेंस। और किल जो किल पैथोजेंस मॉलिक्यूल्स इज कॉल्ड एज वैक्सीन। उसको ही वैक्सीन में लिया जाता है, या वीक वीक मॉलिक्यूल्स ऑफ पैथोजेंस। क्लियर स्टूडेंट? क्लियर? केमिकली एंटीबॉडीज आर प्रोटीन एंड इट इज कॉल्ड इम्यूनोग्लोबिन। दे आर प्रोड्यूस इन अ बॉडी और एक्सपोजर टू इट्स एंटीजन। ये बॉडी में कब प्रोड्यूस होती है? जब एंटीजन्स आता है। यदि एंटीजन नहीं आएगा तो बॉडी में ये प्रोड्यूस नहीं होगी। जैसे ये जो वैक्सीन है, इसकी पैंडेमिक जो डिजीज़ COVID-19 है, इसकी वैक्सीन तभी तैयार होगी जब इसका पैथोजेंस होगा। तो का पैथोजन है कौन सा? वायरस है, तभी इसकी वैक्सीन तैयार होगी। तो एंटीबॉडीज ऑलवेज प्रोड्यूस बाय द प्लाज्मा सेल। द प्लाज्मा सेल इज प्रोड्यूस बाय द एक्टिव
डिवीजन ऑफ पी लिम्फोसाइट्स, और एंटीबॉडीज किससे प्रोड्यूस करते हैं, प्लाज्मा सेल्स से. क्लियर क्लियर. दिस इज कॉल्ड एज प्लाज्मा थेरेपी. ठीक है, तो आप लोगों को आज जो डिजीज आजकल चल रही है वायरल डिजीज, इसका भी थोड़ी बहुत नॉलेज होना चाहिए. ठीक है, इम्यूनिटी प्रोड्यूस बाय एंटीबॉडीज ऑन एक्सपोजर टू एंटीजन्स बाय बी लाइफ लॉन्ग एज इन स्मॉल पॉक्स मीजल्स और मे बी शॉर्ट लिव्ड एज इन क्लोरेला कॉमन कोल्ड एक्सेट्रा. क्लियर. लाइसिस टर्म्स किसको कहते हैं, द एंटीजन्स आर डिस्ट्रॉयड बाय डिजॉल्विंग इट्स मैम्ब्रेन एंड दिस इज रेंडर्ड इनएक्टिव. न्यूट्रलाइजेशन, द टॉक्सिन आर न्यूट्रलाइज्ड बाय द एंटीबॉडीज और एंटीटॉक्सिन एंड देयर इज नो बैड इफेक्ट. ठीक है, तो दिस इज द सम टर्म्स और सम इम्पोर्टेंट पॉइंट अबाउट एंटीबॉडीज. एक और है, एंटीबॉडीज जो है वो किसके ऊपर डेवलप होती है, मेमोरी सेल के ऊपर. ठीक है, एंटीबॉडीज मीन्स बॉडी में की इम्यूनिटी, और इम्यूनिटी डेवलप होती है हमेशा मेमोरी के बेस पर. जिसका एक बार वो एंटीजेंस रिकॉग्नाइज कर लेती है, फिर दूसरी बार उस एंटीजेंस के आने पर उसको वो किल कर देगी. ठीक है, तो अब ये वैक्सीनेशन वर्ड मैं आपको बता ही चुकी हूँ, DPT, पोलियो, BCG, मीजल्स वैक्सीन. ठीक है, DT वैक्सीन, फिर टाइफाइड वैक्सीन, टिटनस वैक्सीन. क्लियर स्टूडेंट, दीज आर द सम वैक्सीन. क्लियर. इसके बाद इम्यूनिटी सिस्टम किस तरीके से फॉल होता है, हमारी बॉडी का इम्यूनिटी सिस्टम कब खराब होता है. तो एक वायरस है, इट इज एड्स वायरस, AIDS, एक्वायर्ड इम्यूनी डेफिशिएंसी सिंड्रोम. यह हमारी बॉडी की इम्यूनिटी सिस्टम को पूरी तरीके से ख़त्म करता है. ठीक है, एड्स क्यों खतरनाक है, क्योंकि हमारी बॉडी की इम्यूनिटी सिस्टम को पूरी तरीके से ये ख़त्म करता है. ये पर्टिकुलर एक डिजीज़ नहीं डेवलप करता, बट बॉडी की जब इम्यूनिटी पूरी ख़त्म हो जाएगी तो बॉडी में कोई भी डिजीज़ आसानी से बॉडी उसको ग्रेस्प कर लेगी, और आसानी से कई सारे सिम्टम्स एक साथ क्रिएट होने लगते हैं. ठीक है, दिस इज कॉल्ड एज सिंड्रोम. क्लियर. तो एड्स में सिम्टम्स नहीं आते, सिंड्रोम्स आते हैं. ठीक है, एड्स मीन्स एक्वायर्ड इम्यूनी डेफिशिएंसी सिंड्रोम. तो सिंड्रोम टर्म्स क्लियर हो गया बेटा. यहाँ पर सिंड्रोम्स का मतलब होता है मैनी टाइप ऑफ सिम्टम्स अपीयर एट द सेम टाइम. कई तरीके के सिम्टम्स आते हैं, और वो सिम्टम्स अलग अलग डिजीज के होते हैं, वही सिंड्रोम बन जाते हैं. क्लियर. डिसइंफेक्शंस का मतलब क्या है, एक डिसइंफेक्शंस इज अ किलिंग ऑफ वेरियस पैथोजन माइक्रोब्स. डिसइंफेक्शंस का मतलब होता है पैथोजन्स को किल करना. ठीक है, विच मे बी अदरवाइज फाइंड इन देयर एंट्री ऑफ द बॉडी और मे कॉज ऑफ द डिजीज. जो हमारी बॉडी में डिफरेंट मोड से एंटर होते हैं, और वो क्या करते हैं, डिजीज को कॉज करते हैं. दिस इज उनको किल करना ही इन्फेक्शंस होता है. क्लियर स्टूडेंट. एंटीसेप्टिक, लाइक एंटीसेप्टिक आप लोग यूज़ करते हो, है ना, फिर डिटर्जेंट्स यूज़ करते हो, स्टरलाइजेशन प्रोसेस आजकल बहुत सुन रहे हो, स्टरलाइजेशन प्रोसेस, है ना. स्टरलाइजेशन प्रोसेस क्या है, द टेक्निक इज वाइडली यूज इन मेडिकल प्रैक्टिस, इट इज किलिंग ऑफ वेरियस माइक्रोब्स. स्टरलाइजेशन मतलब कि सभी तरीके के माइक्रोब्स को किल कर देना. तो इसको बॉइलिंग के थ्रू, ऑटो क्लीविंग के थ्रू, ऑटो हीटिंग के थ्रू, या रेडिएशंस के थ्रू किया जाता है. ठीक है, तो स्टरलाइज करना, जैसे बच्चों के जो मिल्क बॉटल होती है उसको स्टरलाइज किया जाता है बॉइल करके, लाइक दैट. इस तरीके से स्टरलाइजेशन प्रोसेस होती है, और ये सब बहुत ही रिक्वायर्ड होती है. ठीक है स्टूडेंट बेटा, आई थिंक ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड दिस लेसन वेरी वेल. एंड ये आज के टाइम के हिसाब से आपको इसको अच्छे से अंडरस्टूड करना भी बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड है, और आपको इसको अच्छे से समझना है. टुडेज वी हैव फिनिश्ड दिस चैप्टर, नाउ इन नेक्स्ट वीडियोज़ वी विल स्टार्ट न्यू चैप्टर. थैंक यू स्टूडेंट, हैव अ नाइस डे.